यदि तुम दूसरों को प्रसन्न करने के लिए अपनी गर्दन भी कटाकर उनके चरणों में रख दो तो वे उसमें भी कोई ना कोई कमी निकाल ही लेंगे और बड़ी सहजता से कहेंगे कि गर्दन थोड़ी और ऊपर से कटनी चाहिए थी। मनुष्य का अहंकार कभी तृप्त नहीं होता। तुम जितना झुकोगे लोग तुम्हें उतना ही और झुकाना चाहेंगे, और जो लोग दूसरों की अपेक्षाओं के अंगारों पर चलकर अपने ही जीवन को नरक और कठिन बना लेते हैं वे अंत में केवल पछतावे के सिवा कुछ नहीं पाते, क्योंकि ये जगत बड़ा विस्मरणशील है। यहाँ जैसे ही तुम्हारा स्वार्थ पूरा हुआ लोग तुम्हारी सारी कुर्बानियाँ, तुम्हारी सारी सहायता पल भर में भूल जाते। जो अपनी ही आंखों में